हे गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों को नया सॉल्यूशन दिखाने जा रहा हूँ, जो चार्जिंग जैक का। इसमें क्या था कि यहाँ पे जो जैक पहले लगा हुआ था वो बार बार उखड़ जाता था यहाँ से, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी पकड़ने के लिए कुछ है नहीं जैक को सही तरीके से सोल्ड होने के लिए। तो मैंने अलग तरीके से इसमें क्या किया, अभी मॉडिफाइड किया थोड़ा सा। ये जो दो हॉल दिख रहे होंगे यहाँ पे, ये वाला, एक ये और एक ये, तो इसमें मैं अभी जैक को लगाऊंगा यहाँ पे। यहाँ पे ड्रिल से मैंने मतलब होल कर दिया है, और ये जो पॉइंट दिख रहा है ये ग्राउंड के लिए मैंने यहाँ पे स्क्रैच करके और सोल्डिंग कर दिया है। अब इसका जो बॉडी है उसमें भी अभी थोड़ा सा काम करना है। अभी पहले इस पे लगाते हैं, उसके बाद चलो इसमें अगर स्पेस हो तो ही मतलब ये काम हो सकता है। अगर स्पेस ना हो जिस सेल फोन में, तो वहाँ पे तो मतलब जैक अलग जगह पे नहीं लगा सकते। तो वो चीज़ें, चलो अभी जैक इसको लगाते हैं इसमें। वॉल्यूम बटन नहीं दबाएगा। तो ये चार्जिंग जैक है। वैसे खास करके इसका बेस जो है ना, वो बेस मजबूत करना था, तो बेस के लिए तो मैंने अभी वो सोल्ड हो चुका है मस्त। अब बाद बाकी तो सारे काम आप खुद कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। थैंक यू, बाय बाय।